12 दिनों के वेकेशन के बाद ना जब घर लौटे तो घर का हाल बहुत ज़्यादा ख़राब हो रखा था और लग रहा था कि छुट्टियां तो ख़त्म हो गई, बट असली काम अब शुरू हुआ है। सबसे ज़्यादा जो हालत ख़राब थी ना वो किचन की थी। तो फर्स्ट डे तो मैंने किस तरीके से खाना बना लिया था, नेक्स्ट डे फिर मैंने यहाँ पे डीप क्लीनिंग से स्टार्ट करा है किचन के। और यहाँ पे हर जगह धूल मिट्टी ग्रीस लगी हुई थी और गर्मी भी उतनी ज़्यादा ही हो रही थी। बट जो मैंने लास्ट टाइम ये फ़ैन परचेज़ करा था ना, छोटा सा है, पोर्टेबल है, 360 डिग्री रोटेट हो जाता है, बहुत अच्छा है, मस्ट हैव है। एवरी वुमेन को ये फ़ैन ज़रूर से रख लेना चाहिए अपने किचन के लिए, बहुत काम आसान हो जाता है गर्मियों में। और यहाँ पे मेरे किचन की मैंने इस तरीके से क्लीनिंग करी, हर चीज़ को अच्छे से सेट करा है। तो जब हम होम मेकर्स घर से बाहर जाते हैं ना, तो हमारी तो छुट्टियाँ चल रही होती है, साथ साथ में घर की भी छुट्टियाँ चल रही होती है, क्योंकि हर चीज़ें बिखर जाती है।